Hello friends, in this video, we show you how 10 US balls are made in a factory. We'll take you to the process step by step. So make sure to watch the video till the end. And don't forget to subscribe to my YouTube channel The Factory. जुल्म किया गया है। Video di bang dia ada cewek nak tengok apa. Itu sedih ni. Kalau ni kan ni.
रबर मेरा भी बोल बन गई चलेगा कि नहीं चला कपड़ा भी लग रहा के कहीं ना शूटर बना दे उसकी कपड़ा ला शूटर बैग वीडियो बना दे मामा काम ना जाएगा अगर वीडियो बना
ਪਾਣਾ ਫਲੇਵਰ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਫਲੇਵਰ ਨੇ ਕਸਟਮਰ ਵਾਲਾ ਫਲੇਵਰ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਫਲੇਵਰ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲਾਓ ਸੇ बोला काट ला दुनिया यार अभी बढ़िया है हाँ मुस्लिम कपड़ा सिलना है सही तरह तो तेल भी ना आना हाँ बना के दिखाई स्वाद अच्छा बोल के रास्ते फ्लेवर दे दो हल्का फ्लेवर पाए